हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल गैजेट्स ऑफ आयुर्वेदा एंड हेल्थ टिप्स में। तो चलिए चलते हैं टॉपिक में। आज का टॉपिक है सर्दी जुकाम ठीक हो गया लेकिन खांसी बनी हुई है, ऐसा क्यों होता है और क्या उपाय करके ये खांसी से मुक्ति पा सके, इसके बारे में वीडियो में बताऊंगी। सर्दी जुकाम तो ठीक हो गया लेकिन जिद्दी खांसी जाने का नाम ही नहीं ले रही। ऐसा अनुभव शायद आपने भी किया होगा। हालांकि इससे परेशान होने की जरूरत नहीं है, ये काफी आम बात है। एक अध्ययन के अनुसार 11% से 25% एजेड सर्दी जुकाम के बाद खांसी की समस्या से जूझते हैं। ये खांसी 3 से 8 हफ्तों तक रह सकती है। अध्ययनकर्ताओं के मुताबिक पोस्ट इन्फेक्शन खांसी वायरल संक्रमण के बाद हो सकती है। ये खांसी नाक, गले और फेफड़ों सहित रेस्पिरेटरी सिस्टम में सूजन बढ़ने के कारण होती है। अध्ययन के अनुसार ये सूजन सांस की नलियों की सेंसिटिविटी बढ़ा सकती है, वहीं साथ ही बलगम को बाहर निकलने की क्षमता कम कर सकती है। कोविड-19 महामारी का एक बचा हुआ प्रभाव लंबे समय तक चलने वाली खांसी को लेकर बना हुआ कलंक है। उन्होंने कहा कि पोस्ट इन्फेक्शन खांसी आमतौर पर परेशानी का विषय जरूर हो सकती है, लेकिन ये किसी गंभीर बीमारी का संकेत नहीं देती। इस खांसी के लिए ओवर द काउंटर कफ सिरप, नाक की सूजन कम करने वाले स्प्रे, ह्यूमिडिफायर और लोजेजिस कारगर साबित हो सकते हैं। रिसर्च के अनुसार ज्यादातर मामलों में बिना किसी दवा के भी समय के साथ खांसी ठीक हो जाती है। मेडिसिन के इस्तेमाल से पर्यावरण को भी हानि पहुंच सकती है। पोस्ट इन्फेक्शन खांसी आमतौर पर एक सूखी खांसी होती है। वो ही सांस लेने में तकलीफ या सीने में दर्द के साथ होने वाली खांसी की जांच जरूरी है। उन्होंने बताया कि बलगम में खून आना, निगलने में परेशानी, दर्द, बुखार, सांस लेने में तकलीफ और सांस लेने में घबराहट जैसे लक्षणों को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। ऐसे लक्षणों की स्थिति में सीने का एक्सरे जरूरी हो सकता है। अगर खांसी 8 हफ्तों से ज्यादा समय तक रहती है या आपको अन्य गंभीर लक्षण दिखाई देते हैं तो डॉक्टर से जरूर संपर्क करें। गाइस, आज के वीडियो में यही पेंट करती हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगता है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट भी करना। मिलती हूँ और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।